everybody. So thank you so much guys, right? Actually, Jitu sir ने बुलाया, जितेंद्र सर को उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, right? आपने साथ दिया. तो थोड़ा समय भी इधर करके दो मिनट की कुछ बातें बताना चाहूंगा, right? क्योंकि वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा, अच्छा लगेगा. हाँ ठीक है, ओके, हो गई क्या? ओके, एग्जैक्टली, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है क्या? मैं अच्छा लग रहा हूँ? चलिए ठीक है, ऑलराइट. सो गाइस, थोड़ा सा बताना चाहूंगा, समझने की कोशिश करिएगा, राइट. ए पी सी आर, ए बी सी आर, दीज ऑल द साउंड्स एंड साउंड्स मेक्स द सिंबल ऑफ लेटर एंड लेटर्स मेक द वर्ड्स, वर्ड्स मेक द क्लॉजेस, क्लॉजेस मेक द सेंटेंसेस, सेंटेंसेस मेक द पैराग्राफ, पैराग्राफ मेक्स द स्पीच. Exactly, you are thinking that one when I speak, now I will not speak anything here. Yeah, see, I'll speak here, but what I'm gonna speak, I will not speak. I will throw somewhere, that person will tell that I'm gonna speak what? Excuse me, read this and tell me what is this. Come. Open the door. Tejis, boliye, khade hokar. Stand up, please. I want to know you, please. Jaldi se, jaldi se. Come on, stand up. Wow, that's great. Fantastic. Sir, aap se main pyar karte hain. Aap mujhse pyar karte hain. Lijiye, tod diya kitno ka dil. Thank you so much. All right. So exactly, I just thrown him this one to that boy. He opened that, he told me. Exactly, can you guess that? What is my topic? Love. Love. And anyone else? What's my topic? Love. Sometimes something is there which is not there. Sometimes something is not there which is there. So what is the topic? Love. Love. Chalo le chale tumhe. Understanding? Chalo le chale tumhe pokhara machli marne. Chalo, exactly, my topic is, I'm gonna tell you, don't worry, right, you know what happens, everyone is here, that's just because of something, you know what, that's called speaking, it's very important. I sent him, he told me about that, main aapse pyar karta hun. If he doesn't tell me about that, so what about that, I will not understand. Exactly, if you have to make them understand everyone, you have to speak something at least. Speaking, I'm not going to talk about the English speaking. I'm not going to talk about the public speaking. I'm not going to talk about any other thing speaking. I'm not going to talk about the Hindi and French and, you know, other thing speaking, other language speaking. I'm going to talk about the only speaking, exactly, only speaking. Bolne ki baat hone wali hai. Any points or not? Let me tell you some importance of speaking exactly. You tell me. As I told him, I told him, he told about the speaking, I came to know. If he don't speak, so will I know? Never. The most important thing is that in the class, I used to say, excuse me, guys, say hello everyone. People used to say, yes sir, hello everyone. They speak. Exactly, do you know that what is the prominent thing here? What is the indispensable here? What is the good thing of happiness? Because we make them speak, hum unko kya karwate hain? Bulwate hain. Isliye, this is very important. English, many people used to teach. Padhate hain sabhi log? Kya sabhi log bol paate English? नहीं, क्या करवाते हैं? Speaking, we have to speak a lot, my dear friends. But how to speak, that's matter a lot. Let me tell you one example, exactly. Right, listen that. आप कभी देखे हैं उसको जो बेचते वाले होते हैं, जैसे कि अगर आप मीठा बोलेंगे ना, तो आपकी चिली, चिली मतलब मिर्च भी बिक जाएगी, लेकिन आप तीखा बोलेंगे तो आपकी शहद भी नहीं बिकने वाली है. Getting points? That's why I try to speak in a better way. But there is a matter also. अति विनयम धूर्तक छिलक्षणम. फिर से एक बार बोलिए, अति विनयम धूर्तक छिलक्षणम. Speaking sweet, with a sweet tongue, that is a big deal. But speaking with the hard sweetness, that is the biggest deal we need to understand right now. Oh,
Okay. Now, in case you're gonna just rock on something, so first of all, you have to speak at least. You know, try to sit down like a dumb, because a dumb will only get the alms. एक जो भिखारी होता है, sorry, जो नहीं बोल पाते हैं, जो बोलते नहीं हैं, वो सिर्फ भीख ही पाएंगे. लेकिन जो बोल पाते हैं, उनके लिए तालियां भी मिलेंगी. Any questions? That's the reason. Try to speak at least. But let me tell you, in this world, my dear, all the businessmen, maximum all the businessmen are speaker. But all the speaker are not businessmen. Is this right? Yes. This is question. Is this right? Yes. Maximum all the speaker are businessmen, but all the businessmen are not speaker. Right. Yes. This is right. Any question? Alright, so I wanted to just tell to all of you that exactly, first of all, we to understand right now that we to just speak loud anything. You try to know the way of speaking. The tone matters a lot. It is the incident of my life. Tone bahut matter karti hai. Aise inhone kaha main aapse pyar karta hu, main aapse pyar karta hu. Kya kar raha hu main, ye bahut bura mil sakti hu. So these all the matter are there. Alright, so ज़्यादा तो कुछ नहीं बताना चाहूँगा, but I hope that आपने कुछ ना कुछ शायद पकड़ा होगा, कुछ कुछ समझ में आएगा. इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद. मिलते हैं अगले वीडियो में. सब्सक्राइब करिए हैप्पीनेस चैनल को. थैंक्स. Alright, बार अब मैं बुलाने जा रहा हूँ एक एनर्जी बॉक्स को. सीधा मैं फिजिक्स को भी बुला लूंगा इधर, थोड़ा निकाले ताकि देने में अच्छा लगेगा. Alright, so he's none other than his mission. Thank you, sir. Excuse me, ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Sure. So, please, good morning, everybody. Good morning, sir. Please, once again, loudly speak with me. Good morning, everybody. Good morning, sir. Are you ready? Yes, sir. Please, once again, loudly speak with me. Are you ready? Yes, sir. Are you excited? Yes, sir. Are you energetic? माय डियर फ्रेंड, आप लोगों को जानकर खुशी होगी कि आप लोगों के बीच में अब्दुल्ला सर आए हैं. तो मैं उनको बुलाने से पहले आप लोगों को कुछ बताना चाहूँगा. तो आप लोगों को क्लैपिंग कैसे करना है, तो मैं आप लोगों को बता दूँ क्लैपिंग कैसे करना है. तो कैसे करना, मेरे साथ एक बार करिएगा आप लोग. कैसे, पहले एक बार देख लीजिए. तो देखिए, 1 2 1 2 3. यस, कम ऑन एवरीबॉडी. 1 2 1 2 3. 1 2 1 2 3. 1 2 1 2 3. तो यस, तो मैं आपको बता दूँ कि एक कोटेशन सुनाना चाहूँगा बुलाने से पहले, तो सुनिएगा. कहते हैं कि न संघर्ष न तकलीफ, क्या खा के जीना जिंदगी में. क्या कहते हैं माय डियर फ्रेंड, कम ऑन, आर यू रेडी? तो कहते हैं न संघर्ष न तकलीफ, तो क्या खा के जीना जिंदगी में. अरे बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में, जब आग लगी हो सीने में. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वुड लाइक टू कॉल मोटिवेशनल स्पीकर मोहम्मद अब्दुल्ला सर. प्लीज, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Thank you. वैसे टेलर ने मेरा पैंट थोड़ा चौड़ा सिल दिया एक्चुअली. मेरा इसी वजह से कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा था. मैं बार बार पैंट में देख रहा हूँ कि चौड़ा तो नहीं हो गया क्या. लेकिन ठीक है, एक टेलर की औकात नहीं कि मेरा कॉन्फिडेंस कम कर दे, क्योंकि कॉन्फिडेंस मेरा पैदाइशी है, मेरे दादा से एक्चुअली. ऑलराइट, तो चलो ठीक है. फर्स्ट ऑफ ऑल विशाल सर, थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. विशाल सर की ये दिली इच्छा थी कि थोड़ा मोबाइल भी चेक कर लेना आ रहा हूँ कि नहीं, और थोड़ा ब्राइटनेस वगैरह बढ़ा दो. क्या है ना, थोड़ा आज काला लग रहा हूँ. कल मैंने बहुत फोटो खिंचाने की कोशिश की, गया था कहीं हरियाली वगैरह देखा, तो मैंने कहा मेरा फोटो खींच लो. वहाँ मेरा फोटो बार बार ट्राई कर रहा हूँ, काला आ रहा है. तो फिर मैं जाके आईने में अपना चेहरा देख रहा हूँ, मैंने कहा मैं काला तो नहीं. फिर लगा हाँ मैं काला हूँ, लेकिन फिर बाद में मान गया कि काला तो हूँ लेकिन थोड़ा सा दिलवाला भी हूँ. फोटो नहीं अच्छा आता कोई बात नहीं, लेकिन जो लोगों के दिल में मेरा फोटो है वो सबसे अच्छी बात है. Alright, so I believe that you know the capturing in the heart is very important. Camera सब खरीद सकते हैं, mobile सब खरीद सकते हैं, मैंने भी 46,500 का खरीद दिया. Alright, तो ठीक है. अब क्या है कि मैं इसमें फोटो सेल्फी वगैरह हम लोग लेते रहते हैं, बट क्या है कि जो आप सेल्फी हमारी लेते हैं, जो आप फोटो खींच के रखते हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सबसे पहले एक चीज पे आते हैं कि आज का जो सेशन है बहुत ही स्पेशल है. आपके टीचर्स, आपके गुरु बैठे हुए हैं यहाँ पे, वो आपको बहुत कुछ बताए हैं. आपके लाइफ में, आपके जीवन में बहुत कुछ आपको समझ में आया होगा और बड़ा मज़ा आने वाला है. तो यहाँ पे हमारे जो है कि अमरजीत सर हैं, वीरेंद्र सर हैं, आशुतोष सर हैं, मंजीत सर हैं, अल्ताफ सर हैं, जय सर हैं, जीतू सर हैं, विशाल सर हैं, रिजवान सर हैं, रिधिमा मैम हैं, ये सब जो है टीचर्स बहुत कुछ आपको सिखाएं. यहाँ पे आप यकीन नहीं मानेंगे कि आप अपना बर्थडे मना के जाते हैं, टीचर झाड़ू लगाते हैं. आपको मिलेंगे टीचर,
आप यहाँ पे पटाखा बलून गुब्बारे छोड़ के जाते हैं, हम लोग झाड़ू उठाते हैं शाम में, हम झाड़ू लगाते हैं। कभी ये नहीं होता कि आ जाए दाई लगा दे। अगर दाई आके झाड़ू पकड़ती है तो हम भी साथ में पकड़ लेते हैं कि चाची जी आप भी लगाओ हम भी लगाएं, आधा आप लगाओ आधा हम भी लगाएं, क्योंकि आप हमारे नौकर नहीं, आप हमारी नौकरानी नहीं, आप हमारी चाची हो, क्योंकि इज्जत और सम्मान सबसे बड़ी चीज होती है, राइट। क्योंकि आप सीख रहे हैं बहुत सारी चीज़ें, लाइक मैनी पीपल कम हियर, बहुत से लोग यहाँ पे आते हैं। आई हैव ट्रेन थाउजेंड ऑफ पीपल, मैंने कई हज़ार लोग को ट्रेनिंग दी, बहुत से लोग स्पीकर्स बने, लखनऊ, दिल्ली, बैंगलोर, मुंबई, गाजियाबाद, चेन्नई तक गए, ऑलराइट। एंड द पीपल आर डूइंग इंटेलेक्चुअल जॉब्स एंड दे आर जस्ट यू नो जस्ट शोइंग देमसेल्व्स दैट दे आर समथिंग, बट द मेन पॉइंट इज दैट आई टीच, मैं ज़्यादातर पढ़ाने की ये कोशिश करता हूँ। आप किताबें पढ़ो, ठीक है, आपको पता है कि फिजिक्स का मतलब होता है मैटर और एनर्जी, केमिस्ट्री का मतलब होता है केमिकल, बायो का मतलब होता है स्टडी ऑफ लाइफ, इकोनॉमिक्स का मतलब होता है जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, आपका बैंकिंग का मतलब होता है ट्रांजैक्शन, विथड्रॉल, डिपॉजिट, इस सारे जो आपके डिफिनेशंस हर सब्जेक्ट के, आपको हर सब्जेक्ट का डिफिनेशन मिल जाएगा। कंप्यूटर इज अ कॉल्ड अ मशीन व्हिच यू वी कैन यूज टू डू आवर टास्क इन अ वेरी हरी टाइम इन अ वेरी लेस टाइम, ये सारे सब्जेक्ट्स के डिफिनेशन है। लेकिन जब आप सब्जेक्ट्स के डिफिनेशन पढ़ते हैं तो क्या साथ में आप अपनी बॉडी की डिफिनेशन पढ़ते हैं? आपको जो ये भगवान ने, जो खुदा ने हाथ दिए हैं, ये किस लिए दिए? कभी आप पढ़ते हैं फिजिक्स की डिफिनेशन, आप जानते हैं, मैं उसके लिए आपको सलाम करता हूं। केमिस्ट्री की डिफिनेशन आप जानते हैं, उसके लिए भी सलाम करता हूं आपको। आप बायो की डिफिनेशन जानते हैं, आप बैंकिंग की डिफिनेशन जानते हैं, आप इकोनॉमिक्स की डिफिनेशन जानते हैं, आप इंग्लिश की डिफिनेशन जानते हैं, आप केमिस्ट्री की डिफिनेशन जानते हैं, आप जो है कि हर सब्जेक्ट की, थियोलॉजी की, बायोलॉजी की, साइकोलॉजी की, आप सबकी डिफिनेशन जानते हैं, याद करते हैं, कोशिश करते हैं। लेकिन जो आपको भगवान ने, खुदा ने, आपके मम्मी पापा ने, आपके माँ बाप ने आपको जो ये हाथ दिया, ये ब्यूटीफुल आइज दी, आंखें दी, ये जो गाल दिए, ओट दिए, माथा दिया, बाल दिया, जो आपको पैर दिए, जो आपको पेट दिए, क्या आप उसकी डिफिनेशन आपको पता है? कभी उसके बारे में सोचते हैं कि जो आपको खुदा ताला ने, ऊपर वाले ने जो दिया है, कि उस चीज का डिफिनेशन क्या, व्हाट इज द एग्जैक्ट डिफिनेशन ऑफ दैट, योर पार्ट्स ऑफ द बॉडी, यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट, राइट, गेटिंग द पॉइंट्स, एंड दैट्स व्हाई वी आर हियर टुडे, राइट। आई नीड अ ग्लास वाटर एक्चुअली, राइट, आई नीड वाटर बिकॉज जब भी सेशन होता है तो क्या होता है, मेरे साथ एक दुर्घटना हो जाती है। सेशन होने से एक दिन पहले मैं बहुत कस के बीमार होता हूँ, क्या है क्या नहीं है, भगवान भी इम्तिहान लेता रहता है कि भैया तू जा रहे है ना अपने आप को जमाने लोगों में, तो चल मैं तुझे इधर जमा दे रहा हूँ, राइट। तो इट हैपेंस विथ मी, बट उसके लिए मुझे चिंता नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं कि सीखेंगे सिखाएंगे ज्ञान को बढ़ाएंगे, हम कुछ करके जाएंगे, ओ गुरु ओ गुरु, हो डरते नहीं हम धूपों से, लड़ते नहीं हम रूपों से, हमने तो ये ठाना है कुछ करके दिखाना है। ओ साइकिल से हम आते हैं, माथे से पसीना बहाते हैं, ओ साइकिल से हम आते हैं, माथे से पसीना बहाते हैं, हमने तो ये ठाना है कुछ करके दिखाना है। ओ जन्म लिया, जन्म लिया है हमने, वचन दिया है हमने, माता पिता को हंसाना है, उनका आशीर्वाद पाना है, ओ उनको तो हंसाना है, उनका आशीर्वाद पाना है, हमने तो ये ठाना है कुछ करके दिखाना है, ओ गुरु ओ गुरु। तो सब लोग जो है कि जितने गाने नए मैं गाता हूँ सब अपने से लिखता हूँ, राइट, खुद के राइटर, कहीं से ऐसा नहीं कि दिल्ली से चुरा लिया, मुंबई से चुरा लिया, खुद का लिखता हूँ, खुद से गाता हूँ, राइट। और खुदा ताला ने, भगवान ने आवाज़ भी अच्छी दी है, कभी कभी गला फंस जाता है, दिक्कत होती है एक्चुअली, हाँ, गाते गाते दिक्कत हो जाती है, राइट। तो आज जो है कि बताते हैं, अब ये जितनी भी चीजें हैं, राइट, अभी क्या है, फॉर एग्जाम्पल, लाइक व्हाट हैपेंस इन आवर लाइव्स, मेरा छोटा भाई था, वो एक मोबाइल लिया था, मतलब सस्ता मोबाइल था, तो मैं उसका मोबाइल हाथ से छीन लिया,
हाथ से छीन लिया तो दौड़ के गया जो है कि मेरा बड़का वाला मोबाइल वाले ये वाला। अब जैसे दौड़ के लिया और कह रहा मैं पटक दूंगा, तो मैंने क्या किया, मैंने कहा भाई अपना मोबाइल पकड़ दो, अपना तू मोबाइल पकड़ मेरा जल्दी से दे दे। अगर आपको जिस दिन पता हो जाए कि आज हमारे सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव रहने से, फालतू घूमने से, कुछ बुरा करने से अगर आगे हमारा बड़ा नुकसान होने वाला है, तो आप कभी भी वो नुकसान चाहोगे नहीं, अच्छे से पढ़ोगे, मेहनत करके पढ़ोगे, राइट गाइस। तो इसलिए जो है कि आपको ये चीज़ समझना है कि क्या हम जो काम कर रहे हैं इससे आगे आने वाले कल में जो बड़ा नुकसान होने वाला है, क्या बड़ा नुकसान नहीं होगा तो आपका काम चल जाएगा। आई नीड माई जस्ट बैक द गिफ्ट बैक राइट द बॉल आर यू हैविंग दिस या नहीं, गर्लफ्रेंड को नहीं देने जा रहा हूँ एक्चुअली, ठीक है। तो ये जो है कि गिफ्ट है, क्रीम पैक करवाया हूँ, ये भी बता दो। चलो ये गिफ्ट खोलते हैं, राइट, सरप्राइज हो सकता है कुछ इसमें, सरप्राइज हो, राइट, आर यू रेडी, आर यू रेडी, तैयार हैं आप लोग? चलो एक बार पकड़ के मुझे फिर से दे दो, दे दो, दे दो, ओके। तो ये गिफ्ट है, चलो खोलते हैं, देखते हैं क्या है इसमें। मैडम जी देख रही हैं आप, इसमें क्या हो सकता है, आप बताइए। आप तो बहुत गिफ्ट ली होंगी, दी होंगी, मतलब आप ठीक है, बताइए। हाँ तो कुछ भी हो सकता है सर, क्या एक छोटा सा क्या हो सकता है, मतलब कुछ अंदाजा जो है कि क्या सर, मैम बताइए। अच्छा यू कैन गेस, तो गेस करिए, बताइए क्या है, क्या हो सकता है, व्हाट इज देयर, क्या है, हाँ चलिए, नहीं पता आपको, हाँ क्या जो मेरी इच्छा है, चलो ठीक है, हम ओके वेट, ऑलराइट वेट फॉर सम टाइम। ये माइक भी परेशान करके रखा है, फाइन। तो चलो गिफ्ट देखते हैं कि क्या है, एक्चुअली खोलते हैं, कुछ सरप्राइज होगा, जल्दी करते हैं। हाँ बॉल, द बॉल इज इनसाइड, अब नाउ द बॉल एक्चुअली, राइट। अभी गिफ्ट जब तक खुल रही थी तब तक आपके अंदर मन में क्या था कि अरे भाई क्या है, क्या है, क्या है इसमें, राइट, आप बड़ा जो है कि मन आपका मिचलित था, राइट, मिचलित क्या बोलते हैं, जो भी बोलते हैं हिंदी में भाई, मिचलित था, ठीक है। अब उसके बाद जो है कि ये बॉल निकला, उसी तरह से जब आप क्लास में आते हो, टीचर के सामने बैठते हो, तो आपकी कुछ ना कुछ क्या है, ये इस तरह का ज्ञान देते हैं, मतलब पीला पीला ज्ञान नहीं, मतलब इस तरह का चमकता हुआ ज्ञान देते हैं, तो क्या आती है, मजा आती है। आर यू रेडी हाफिज जी, पकड़िए, वेरी नाइस, अरे तेरी, ऑलराइट, वेरी गुड। तो स्माइली फेस इज देयर बिकॉज इट वॉज लाइक अ सरप्राइज फॉर ऑल ऑफ अस, राइट, वी वर जस्ट एक्सपेक्टिंग एंड होपिंग दैट एक्सक्यूज मी समथिंग इज गोना कम आउट ऑफ द बॉक्स, जो बॉक्स से निकलने वाला है, आने वाला है, वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। पकड़ो इधर, हाँ ठीक है, आप जो है कि गुमशुदा की तलाश में थी, लाइए प्लीज, ऑलराइट। तो ये जो निकल के आया हुआ है, ये जो निकल के आया हुआ है, वो क्या निकल के आया हुआ है, कुछ स्पेशल, मैडम जी पकड़िए, कैच इट, वेरी नाइस। क्रिकेट खेलती हैं आप, हाँ विशाल सर क्रिकेट खेलते हैं, जेतू सर कम ऑन, अरे नहीं पकड़ पा रहे हैं, थोड़ा सरप्राइज देते हैं ना, लीजिए, वेरी नाइस, बहुत अच्छा, लीजिए, वेरी गुड, ओ यू मिस्ड इट, अच्छा चलिए। ये जैसे बॉल उछल उछल के आ रहा है, हम या तो पकड़ ले रहे हैं या तो मिस कर दे रहे हैं, मौको इसमें उछल उछल के आ रहा है कसम से, हाँ इसमें उछल उछल के भाग रहे हैं, मौका आईएएस बनोगे आओ बन जाओ, पीसीएस बनोगे आओ बन जाओ, कोचिंग डायरेक्टर बनोगे आओ बन जाओ, अब्दुल्ला बन गया ठीक है, और जब अब्दुल्ला बन सकता है तो आप क्यों नहीं, वैसी तरह से मौका उछल रहा है, अरे मौजा मोड़ो आप मौका उछल रहा है, अरे भादो मोड़ो आप मौका उछल रहा है, वो भादो में मौका उछल रहा है, दिल्ली में मौका उछल रहा है, लेकिन आप क्या है, आप मौका कैच करने से पहले आप खुद उछल जा रहे हो, मतलब यही आपकी कमी है। सबसे पहले ज़्यादा उछलो मत, अंदर से उछलो, बाहर से मत दिखाओ, इसी तरह से पकड़ो, फिर से एक बार, फिर छोड़ दी, दिस इज द प्रॉब्लम। आइए
आइए आज जो है कि हम ना टीम बिल्डिंग पे एक हम सेशन करने जा रहे हैं कि टीम बिल्डिंग हम लोग कैसे आपस में कोऑपरेट करें। सबसे बड़ी चीज़ होती है लाइफ में अगर साथ में काम करा। घर में झगड़े क्यों होते हैं? देवरानी जेठानी में प्रॉब्लम है ना, देवरानी जेठानी में प्रॉब्लम। मैडम जी आपकी शादी नहीं, आप टेंशन, मतलब आपकी जेठानी नहीं अभी, राइट? अभी देवरानी आपके इधर कोई देवरानी जेठानी इधर? देवरानी जेठानी नहीं ना, शादी नहीं हुई किसी की, वो मैडम जी आई थी उनकी रही होंगी। तो अभी क्या है ना कि ये प्रॉब्लम होती है बिकॉज ऑफ मिसकम्युनिकेशन। तो आज हम जो है कि वही टीम बिल्डिंग पे हम सेशन करेंगे कि कैसे टीम को बिल्ड करते हैं। आर यू रेडी, तैयार हैं आप लोग? तो चलिए, खूबसूरत तो उतना नहीं फिर भी खुद से प्यार करता हूँ, और दिमाग इतना नहीं है फिर भी पढ़ता हूँ, और राइट, और कभी कभी सुस्ती महसूस होती है फिर भी जो है कि कोशिश करता हूँ, क्योंकि मैं अपने आप से ही लड़ता हूँ, राइट? तो खुद इसे लड़ने की कोशिश करो। आइए चलिए टीम बिल्डिंग पे सेशन करते हैं। एक काम कर दिया, इन लोग को एक टास्क दिया जाए, आइए देखते हैं। ये बलून फुला के इसको जो है ना, ये बलून को फुलाओ, गुब्बारे को दे दो सबको, और इसको फुला के उसके बाद बांध दो। चलो जल्दी जल्दी बलून फुलाइए और उसको बांध दीजिए, इधर भी दे दीजिए। ठीक ठीक, अरे कोई बात नहीं, ये बलून हाँ फुलाते रहो। वाह, जल्दी जल्दी करिए। ऑलराइट, इधर पीछे वाले नहीं पाए क्या? कुछ पीछे वाले भी दे दीजिए, नहीं मिला और रखें। ऑलराइट, ये लीजिए पीछे दे दीजिए। अरे देखिए, डन हाँ हो गया, हाँ देते हैं। ऑलराइट हो गया, ओके डन, फाइन। लाओ सब पहुंचा दो, सब पहुंचा दो यहाँ पे, हाँ यहाँ पे ला के रख, यहाँ पे दे दो। फोड़ो मत, फोड़ना नहीं है आपको, ब्लास्ट करना था क्या? लाओ आराम से इसको उठा के ला के रख दो यहाँ। ऑलराइट, आराम से आराम से। ओके ठीक है, ओके फाइन फाइन। ऑलराइट ऑलराइट, पीछे से इधर से पांच लड़के आ जाएंगे, पीछे से पांच लड़के आ जाएंगे। आ जाइए दीपक, आप लिवा के आ जाइए, आप आ जाइए और चार लड़कों का और लिवा के आइए। हाँ अनिश सर आप भी आ जाइए, हाँ आइए, देखते हैं इनको, चेक करते हैं कि इनका बैलेंसिंग पावर कितना है, राइट? कैसे बैलेंस करते हैं अपने आप को, राइट? अभी क्या है, ये इधर मालूम है आप मुझे, इधर मैं बलून लगाऊंगा और आपको इसे सट जाना, ऐसे नहीं, ऐसे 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 राइट, रुको इसको थोड़ा छोड़ो, राइट इसको मैं करता हूँ, ठीक है।
इंजन है इधर डब्बे जा रहे हैं, किस तरफ इंजन लेके चल रहे हैं, किस तरह से आपके डब्बे आपके साथ कॉपरेट कर रहे हैं, आइए देखते हैं। चलिए 1 2 ट्राइजिंग में लड़कियों की वजह झगड़ा होता है, घर में लग रहा है लड़कों की वजह झगड़ा होता है, राइट? इनका तो कोऑपरेशन दिख गया यार, आप लोग बीच में फोड़ दिए। ऑलराइट, ओके, वेरी नाइस, यू डिड अमेजिंग जॉब, आप लोगों ने अच्छा किया। चलिए मूविंग टू द नेक्स्ट वन। ऑलराइट, फाइन। ऑलराइट, विशाल सर, वी नीड ग्लासेस। ऑलराइट, ओह या, वी नीड ग्लासेस। या, we need glasses. The plastic we can use, right? Ah? From the shop. Yeah. No. Those are in kebab. Okay, तब तक कुछ कर लेते हैं, activity कर लेते हैं, right? अच्छा,
क्या कह रहे हैं, टीचर्स का करवा दीजिए। मतलब जो है कि अगर टीचर्स ना कर पाएँ तो ये लोग जाके अपने पूरे गांव में घर में बतियाएं, हमसे करवा रहे थे, हमसे करवा रहे थे, अपना खुद नहीं कर पाए। हम लोग बहुत चलाक इंसान हैं, ठीक है, हम नहीं करते हैं सब काम और खुद करवाते हैं। ओके फाइन, आर यू रेडी? तब तक आप लोग का प्रोड्यूस दे देते हैं। हाँ अच्छा, इसमें से कितने लोग सुहास सलवाई के नाम से को जानते हैं? सुहास सलवाई, सुहास सलवाई लीजिए सर। हमारे जौनपुर के डीएम रह चुके हैं, आजमगढ़ के डीएम थे और इस समय प्रयागराज के डीएम। राइट, वर्ल्ड के स्टेबल चैंपियनशिप में उन्होंने बैडमिंटन में तीसरा रैंक उनका है और वर्तमान में भारत का पैरा ओलंपिक जापान टोक्यो में होने वाला है, उसमें भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे सुहास सलवाई। ठीक है, जो वर्तमान में हमारे प्रयागराज के डीएम। और वो इंसान आपके बीच से आके गए हैं। राइट, आइए दो टीम हम आते, एक लड़की की टीम एक लड़का की टीम। राइट, ओके चलो इधर से तीन लड़कियां आ जाएं, तीन लड़के आ जाएं, कुछ भी जिनकी इच्छा करे जल्दी आओ, कमान हरी अप, तीन लड़के जल्दी जल्दी, कमान कमान हरी अप, जल्दी करो, कमान कमान कमान, थ्री गर्ल्स थ्री बॉयज, कमान, ओके, नो रिपीट, नो रिपीट, रिपीट नहीं, different boys, different girls, very nice, all right, aap ek glass le lo, move, next one more ball was there, no? Are you having her? One glass, bas do glass, three girls, hurry up, okay, Princy, Kajal and Anjali, chalo aa jao, three girls, okay, शर्माया मत करो आप लोग, चलो कमान हरी अप, आप दो लोग उधर खड़े हो, आप दो इधर आ जाओ, आप ले लो एक, आप दोनों उधर जाओ, आप इधर आ जाओ, अंजलि आप इधर आ जाओ, आप ऐसे खड़े हो जाओ, ऐसे इनका इनका सामना करें, आप मूव करो, मूव करो, देखो आप इधर इधर आ जाओ, आप लोग गैप करो, सामने खड़े, इधर फेस करके खड़े हो, इधर इधर सब लोग ऐसे, चारों लोग उनके पीछे मत पड़ो, उनके आगे नहीं, इधर आ जाइए थोड़ा, हाँ राइट, ओके, ये आपकी लड़कों की टीम है, इस तरह से बॉल करना है कि वो ग्लास में ले, राइट, ओके, आप कमा, आपको इस तरह से बॉल करना है कि ये ग्लास में ले लें आपकी टीम, राइट, चलो 1 2 3 कमॉन गो, three times you have to do, देखते हैं, हाथ से नहीं टकरना है, बस ग्लास का यूज करना है, एक बार इस टीम का हो गया, बॉयज टीम का हो गया, All right! Oh my God! Come on, everybody! करते रहिए, दो बार इस टीम का हो चुका है, लड़कों की टीम का दो बार, Oh my God! Two more times, come on! Okay, देखते हैं कितना कॉन्सेंट्रेशन है आपकी टीम में, Okay, come on! Nice, very good. हाँ, one more time. Okay. All right. क्रिकेट कभी खेली है? कुछ खेली है? बैडमिंटन वगैरह, क्रिकेट? Okay. तो put your hands together for boys team, everybody. Come on. Class. All right. Three more girls, three more boys for this same task, once again we will do, three more girls and three more boys, let me check your concentration, come on everybody, come on, Preeti come with two girls, all right, yes, aap teen log aa jao, come on everybody, put your hands to, okay, 1 2 3 go, Oh my God, oh miss. Oh no. Come on.
5 times. Oh my God! Very nice! For girls team, girls team. Oh my God, that's nice! Incredible! 2 and 1. 2 and 1. 2, alright! Come on, come on, come on! Dekhte hain kaun jeeta hai, ladka ya ladki? Okay, come on! Alright, come on, do it! Okay, 3 times! Alright, 4 times! 3 times! Okay, come on! 3 times, 4 times! Boys 4, girls 3. 4 times, alright. Okay, last. Dono log ka ek ek bacha hai. Dekhte hain final kiski team mein jata hai. Okay. Come on. Ladke ladki barabar. 3 baar aur karenge. Come on, everybody. 3 times more. Oh my God, missed it. Okay. 1. Okay, oh, 2 times. Okay, 2 times. Completed? 3 times? Three ho gaya na? Alright, put your hands together for boys team. Alright, ladke aaj ke vijeta is game ke. Come on, okay. आप लोग भी बहुत अच्छा किए एंड इट वॉज लाइक इक्वल बराबर का लगभग चल रहा था. ओके, थैंक यू वेरी मच. हाँ, आगे आके चलिए, कोई बात नहीं. लड़कियाँ थोड़ा उतना तो चलता है ना, थोड़ा क्या है, पत्थर वगैरह फेंकते नहीं. आप लोग पत्थर उत्थल फेंके हैं कभी? नहीं है, नहीं ना, तो दिक्कत होती है. ओके, फाइन. अभी क्या करना है, सी वी हैव टू चेक वन थिंग. All right. दो लड़की दो लड़के, जल्दी करिए. दो लड़की दो लड़के, दो लड़की दो लड़के, कमान बीमारी. हरी अब जल्दी करिए, ऐसा करने का क्लास में मौका नहीं मिलता. डेली आपका क्लास चलने वाला है. सीरियस आज रिधिमा मैम वैसे खुद सीरियस बैठी. हाँ, याद. टू बॉयज दो लड़के, टू गर्ल्स, टू गर्ल्स. कमान. ओके प्रिया है ना. ओके कमान. जो बॉल लिया है वो तो बॉल लिया है. आपको एक एक बलून उठाना है और आपको कहीं भी फेंक देना है. ये आपके पार्टनर का आई कांटेक्ट होगा कि बॉल से उस पर मारना है, उस पर लगनी चाहिए. राइट, ओके. और सिर्फ आंख से बात करेंगे, इशारा नहीं करेंगे. मैं इधर ही फेंकूंगी, इशारा नहीं करेंगे, ऐसे नहीं. सिर्फ आंख से आपको ऐसे लेना है बलून और अचानक कहीं भी फेंक देना है. और आपका कॉन्सेंट्रेशन कैसा है ये देखना होगा. राइट, ओके ओके. आप ले लो. Come on, come here, Priya. All right, come on. All right, he did it. Once, boys did one. Nazdeek nahi, aaj teri. All right, 2 times. Girls are getting failures. Oh my God. सामने नहीं फेंकना है, सामने नहीं, उनके थोपड़े भी नहीं. हाँ, ऊपर अगल बगल. ओके, 3 times. Come on, come on, come on. Okay, 4 times. Okay, once. 1 time. 5 times. Okay, boys are winners. Boys are winners. All right. Thank you. Thank you. One girl, one boy. Hurry up, jaldi kariye. Ekdam jaan dal dijiye apne andar. Dekhte hain. Ek ladka aur ek ladki. Come on, hurry up. All right.
One girl. Come on. Hurry up. Okay, come, Anjali. Where's the ball? इशारा नहीं करना है कि मैं आपकी तरफ फेंक रही हूँ. आपको सिर्फ और सिर्फ लड़कियों की तरफ फेंकना है, लड़कियों को देना है. और आँख से आँख समझ में आ जानी चाहिए कहाँ फेंकना चाहते हैं. और आप लड़कों को, राइट? ओके, 1 2 3 गो. वेरी नाइस, वेरी गुड. मिस हो गया. 2 times. ओके, 3 times. नहीं, एक लड़के को नहीं, एक लड़के. ओके, 4 times. लूज, 4 times. नो, मिस्ड. ओके, 2 times. ओके, 3 times, 4 times. ओके, 4 times. लास्ट मोमेंट. Come on. Oh my God. Missed. Oh no. No. कैच किया आपने? हाँ? उनके हाथ से मिस हुआ था. ओके. One last time. आपका लास्ट है, आपका भी लास्ट है. 5 हो गए, इनका भी 5. Come on, last. Okay. ओके, दोनों लोग के लिए. वेरी गुड. ऑल राइट, प्लीज, फाइन. एक्टिविटी, ओके, यू मे सिट डाउन. थैंक यू वेरी मच. या यू मे पुट इट हियर. एक्टिविटीज को समझ में आ रही है? कुछ है नहीं, कुछ ज्ञान उन नहीं दे रहा हूं मैं इधर. ऑल राइट, बस ऐसी मस्ती के लिए हो रहा है, ताकि आप लोग थोड़ा सा मस्ती भी करते रहो और थोड़ा दिमाग को बढ़ाओ. वेट. Wait. All right. ये कॉलम है, इसमें आके 6 लड़कों को खड़े होना है. छोटा सा कॉलम है. चीने पे किसी का भी पैर ना जाए. और अगर लड़खड़ा के चीने पे चले गए, ना मौका ले लो, आप अपना राजनीति कर लो कि कैसे खड़े होना है. राइट, आपको खड़े होकर दिखाना है. हाँ, अब आप लोग भी तैयार हो जाओ. ऑलराइट, गेट रेडी. सेकेंड तक ऐसे रहना है. Thank you.
दस सेकंड तक नहीं हो पाए, दस सेकंड। सिक्स गर्ल्स, छह लड़कियां, गर्ल्स, कमान, हरी अप। देखते हैं आप लोग अपने आप को कितना बैलेंस कर पाते हैं। या सिक्स, जैसे भी बस चीने पे नहीं आनी चाहिए टांग पैर, और दस सेकंड तक खड़े होना है। ऑलराइट, कम ऑन, लेट्स ट्राई। कम ऑन, लेट्स सी दैट क्या होता है। जैसे भी ऐसे नहीं, ये पैर बाहर नहीं रहना चाहिए। चीने इनका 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 निशान पे, ये इनका देखिए, इनका मुस्कान का भी निशान पे। देखते हैं आप लोग, आप लोगों ने भी क्या इन लोगों ने 10 सेकंड तक कर ली ना? यस सर। ऑलराइट, ऑलराइट, अब क्या करेंगे, छह टीचर करेंगे ट्राई। ऑलराइट, छह टीचर्स, हम दोनों ही खड़े हुए। कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन, आइए सर, आप लोग देख सकते हैं कि चीटिंग तो नहीं हो रही है।
आधी रस्तों वहीं जाइए। ऐसे देखने लगी, मैं देखा, मैंने कहा लड़की भाग, मैं गाड़ी एक्सीलरेटर लिया भागा, मैंने कहा अभी मार पड़ जाएगी मुझे, मैं इसको भाई भाई कर रहा हूँ और ये तो बहना है। अरे तो ऐसा हो जाता है क्योंकि कुछ अलग, अरे कुछ अलग, हाँ उसको खोल। चलिए आज सबसे पहले एक गाना भी नया नया आया है, उसको हम लोग दोहराते हैं, कुछ इंटरटेनमेंट कर लेते हैं, उसके बाद लड्डू खाते हैं, हाँ खिला देते हैं आप लोग को। Everybody, are you ready? Are you ready? Oh, ये एनर्जी चाहिए, बहुत जबरदस्त। ओके नहीं, लड्डू आ रहा है, टेंशन नहीं। एक बात बताओ तो, यादों में मरते हो क्या तुम हमसे अभी मोहब्बत करते हो? एक बात बताओ तो, यादों में मरते हो क्या तुम हमसे अभी मोहब्बत करते हो? तुम जिनके हो अभी उनके बारे बताना, जोर से, क्या आता है उनको तुम्हें चुप कराना। मैं गाने की तरह नहीं गा रहा हूं, बस आप लोगों को गवा रहा हूं। ऑलराइट, हो जानी ने रो रो के समंदर भर दिए, अक्सर ये होता है लोग रोके मालूम है तकियों के भिगा देते हैं, लेकिन इतना नहीं रोना चाहिए। ओ जानी ने रो रो के समंदर भर दिए, क्या तुम भी रो रो के नदियां भरते हो? समंदर भर दिए, क्या तुम भी रो रो के नदियां भरते हो? एक बात बताओ तो, यादों में मरते हो क्या तुम हमसे अभी मोहब्बत करते हो? ऑलराइट, आर यू रेडी? आर यू रेडी? ओके राइट। ओ इतना न करो तुम यार कि दिल तोड़ न पड़ जाए, हम जिसके हैं अभी उसे छोड़ न पड़ जाए। इतना न करो तुम यार कि दिल तोड़ न पड़ जाए, हम जिसके हैं अभी उसे छोड़ न पड़ जाए। अरे छोड़ न पड़ जाए मतलब जो है कि आप भैंस के लिए अपनी मोहब्बत जाहिर कर रहे हैं। अरे तो आप भैंस से कह रहे हो कि हम जिसके हैं अभी उसे छोड़ न पड़ जाए, मतलब आप भैंस से इतनी ज्यादा मोहब्बत है। जानवरों से भी मोहब्बत किया करिए, फिर इंसान से तो होती रहती है मोहब्बत।